नमस्ते बच्चों, आज हम सीखेंगे कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स के नाम। ये है बच्चों बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर ही कहते हैं। ये मिट्टी और मलबा हटाने के लिए काम आती है। ये है प्यारे बच्चों डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक ही कहते हैं। ये रेत, मिट्टी और पत्थर ढोने के काम आता है। ये है कंक्रीट मिक्सर। इसे हिंदी में सीमेंट मिक्सर कहते हैं। ये सीमेंट, रेत और पानी मिलाने के काम आता है। ये है बच्चों एक्सकवेटर। एक्सकवेटर को हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। ये जमीन खोदने और गड्ढा बनाने के काम आती है। ये है बैकहो लोडर। इसे हिंदी में बैकहो लोडर कहते हैं। ये आगे से उठाता है और पीछे से खुदाई करता है। ये है बच्चों क्रेन। क्रेन को हिंदी में क्रेन ही कहते हैं। ये भारी सामान ऊपर उठाने का काम करती है। ये है बच्चों जेसीबी। इसे हिंदी में जेसीबी मशीन कहते हैं। ये है रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में रोड रोलर ही कहते हैं। ये सड़क को दबाकर समतल बनाता है। ये है प्यारे बच्चों पेवर मशीन। इसे हिंदी में पेवर मशीन कहते हैं। ये सड़क पर डामर बिछाने के काम आती है। ये है फोकलिफ्ट। इसे हिंदी में फोकलिफ्ट कहते हैं। ये भारी सामान उठाकर एक जगह से दूसरी जगह रखती है। ये है बच्चों टावर क्रेन। इसे हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। ये ऊंची इमारत बनाने में इस्तेमाल होती है। ये है बच्चों स्किड स्टीयर लोडर। इसे हिंदी में छोटी लोडर मशीन कहते हैं। ये तंग जगहों में काम करने के लिए बनी होती है। ये है व्हील लोडर। इसे हिंदी में व्हील लोडर कहते हैं। ये मिट्टी और रेत उठाकर ट्रक में डालता है। ये है बच्चों ग्रेडर। इसे हिंदी में ग्रेडर मशीन कहते हैं। ये सड़क की सतह को बराबर करती है। ये है प्यारे बच्चों ट्रेंच डिगर। इसे हिंदी में खाई खोदने की मशीन कहते हैं। ये पाइप और केबल डालने के लिए खाई बनाती है। ये है बच्चों कंपैक्टर। इसे हिंदी में कंपैक्टर कहते हैं। ये मिट्टी को मजबूती से दबाने का काम करता है। ये है कंक्रीट पंप। इसे हिंदी में कंक्रीट पंप कहते हैं। ये ऊंचाई तक सीमेंट पहुंचाने का काम करता है। ये है बच्चों स्टोन क्रशर। इसे हिंदी में पत्थर तोड़ने की मशीन कहते हैं। ये बड़े पत्थरों को छोटे टुकड़ों में तोड़ती है। तो बच्चों आज हमने सीखे कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स के नाम। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।